आपने बड़े बड़े यूट्यूबर्स के वीडियो में ये साउंड इफेक्ट तो सुने ही होंगे। और आज मैं आपको बताऊंगा कि आप ये साउंड इफेक्ट कहाँ से यूज कर सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ से अपना कैपकट ऑन कर लेना है। कैपकट ऑन करने के बाद अपना वीडियो सिलेक्ट करना है। वीडियो सिलेक्ट करने के बाद आपको ऑडियो के ऑप्शन में आना है और आपको यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। आप यहाँ से अपनी वीडियो के अंदर साउंड इफेक्ट यूज कर सकते हो। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना।